Hi guys, I'm Ramin and I welcome you all to this session. I'll be taking quant section in SuccessBoat. This session is a part of MathSOAPS, which is being launched by SuccessBoat. All right. So in MathSOAPS, there is a series of videos in which we'll be dealing with the concepts of the topics and the problem solving of that particular topic. All right. So we'll be at least solving 50 questions each of percentage and profit loss and all those topics which are being asked in CLAT and other law entrance tests. Plus, we will be understanding the concepts behind these topics, and we'll analyze our mistakes. Where do we actually lag while solving the questions in the paper? Because it actually happens a lot that हमें लगता है कि हमें answers आ नहीं रहे, हम question को handle नहीं कर पा रहे, पर जब हम घर पे आके paper को analyze करते हैं, फिर हमको समझ में आता है कि यार ये चीज तो बहुत इजी थी, हमें कर लेनी चाहिए थी, पर हम कर नहीं पाए इस चीज को. ठीक है, तो ये सारी चीजों को ओवरकम करने के लिए हमने ये सीरीज को स्टार्ट किया है. और दोज हु आर ऑलरेडी एनरोल्ड इन द कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम ऑफ SuccessBoat विल बी गिवन द सीरीज ऑफ वीडियोस इन दैट प्रोग्राम एज वेल. सो दे डू नॉट नीड टू बाय दिस सेपरेटली, बट दोज हु एस्पायर टू बी द पार्ट ऑफ MathSOAPS कैन रजिस्टर फ्रॉम द लिंक गिवन बिलो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट विद द सेशन. इन द सेशन विल बी डीलिंग विद परसेंटेज. So what all things we'll be learning in this chapter is, firstly, we'll be understanding percentage and fractions. See, what actually happens is percentage and fractions are very easy topic. But what actually happens is, हमें यही नहीं पता कि fractions में numerator किस लिए होता है और denominator किस लिए होता है. We do not know what actually numerator and denominator denotes. And इसकी वजह से हमें हमारा जो approach होता है question solve करने का, वो approach सही होता है. पर वेयर वी गो रॉन्ग इज वी असाइन रॉन्ग वैल्यूज टू न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर व्हाइल सॉल्विंग द परसेंटेज. ऑलराइट, सो व्हाट वी एक्चुअली डू इज समटाइम्स वी असाइन द वैल्यू ऑफ डिनोमिनेटर टू द न्यूमरेटर एंड द न्यूमरेटर टू द डिनोमिनेटर, बिकॉज ऑफ विच आर आंसर गेट्स चेंज्ड एंड आंसर गेट्स रॉन्ग. ऑब्वियसली इट विल बी रॉन्ग. सो व्हाट इज न्यूमरेटर, व्हाट इज डिनोमिनेटर, व्हाट इज द रोल ऑफ फ्रैक्शंस, व्हाट परसेंटेज इज एक्चुअली नोन एज, what is the unitary method. See, we do not get any specific question on unitary method, but we need to know this method to solve the questions. So we'll be discussing unitary method further in this chapter. The third thing we'll be discussing is four basic types of questions. So see, these are the basic types. Okay, ye basic types bas likha hua hai. These are very confusing questions because they look alike. The only thing which is changed is the variables and their positions. You will see the question, you will be like, only the position of the variables are being swapped and nothing else. The language is the same. But here's the trap. When the position of the values or variables are swapped, the role also is changed. All right. So we actually need to know what denominator and numerator are, because if we know the numerator and denominator while calculating the percentages, we'll be able to, you know, we'll be able to form a right fraction, and because we do not form that right fraction, we do not get the right answer. All right, I will tell you to, you know, I'll give a chart. In that chart, we'll be learning how to convert percent into fractions or fractions into percent to, you know, to save time while calculating the questions. The fifth topic is successive percentage change. This is a slightly easy topic, but a confusing topic. बहुत बार ऐसा होता है कि the question goes like, there is a price, there is a unit x, and that unit x is 100, and then successively 20% change is being done in that price and in that unit, and it is increased successively by 20% two times. So what will be the answer? So generally what we do is 20% plus 20% is equals to 40%. This is the wrong method, this is the wrong approach. 40% is not the actual change. So to learn what actually is successive percentage change, we'll be dealing it with in module 5. In module 6, we'll be learning how to increase or decrease the percentage without calculating much and saving time. Because see, in CLAT, saving time is most crucial thing. Tumko questions aata hai, nahi aata hai, that does not matter a lot. What actually matters is how are you managing your time while solving the QB section, and for that matter, all the other sections too. So the seventh module will be dealing with miscellaneous concepts. Miscellaneous concepts is nothing but we get a set question on that topic,
So we'll be learning what actually the formula is and how that formula we got, how the derivation of that formula and the application of that formula, all right? And in eighth part, this I'll be taking live with the success board students only. The reason being so that I can address to all the problems individually so that they do not face any furthermore problems in solving percentages. So in advanced problems, I'll be solving the previous year questions plus the I'll be giving around 70 to 80 questions module after the explain after this explainer series. So I'll be solving those doubts and I'll be solving the PYQ questions. So make sure if you are interested to join, you register in the link given below in the description. All right. So let's begin. First, the intro. I need to tell you all this, how to take maximum benefit of this, of this explainer series. So in this, you need to make notes. See, do not do like this कि हमें रिकॉर्डिंग मिल जाएगी तो हम इसको रिकॉर्डिंग को बाद में फिर से देख करके नोट्स बना लेंगे. मेक नोट्स एंड अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट साइमल्टेनियसली टू मेक द मोस्ट बेनिफिट आउट ऑफ इट. ओके एंड सेव टाइम. पॉज द वीडियो. सी आई विल बी डिस्कसिंग वेरी आई विल डिस्कसिंग वेरी कॉमन क्वेश्चंस बट यूजफुल और हेल्पफुल क्वेश्चंस दैट विल हेल्प यू इन बिल्डिंग कॉन्सेप्ट्स ऑफ दैट क्वेश्चंस. ऑल राइट. सो यू नीड टू पॉज द वीडियो एंड सॉल्व दैट क्वेश्चन एंड एनालाइज वेयर डिड यू गो रॉन्ग. If you get correct, it's good. It's very good. But if you get wrong, you need to analyze where did you go wrong. So whenever I am discussing the questions, you need to pause the video. You need to solve it by yourself and then analyze where did you go wrong. All right. So the third thing is do not use calculator. See, बहुत बार हमें आलस आ जाता है या बहुत बार हमें लगता है कि ये कैलकुलेशन हो ही नहीं पाएगी जस्ट बिकॉज वो 17 का मल्टीपल होता है और इट इज 19 का मल्टीपल. सो वी कैन नॉट we cannot actually calculate how to find that answer. So we tend to use calculators. All right. So do not use calculators so that you save time and you build a habit of solving the questions more quickly. So moving ahead in this explainer series, we'll be having a module one. Module one. We'll be starting with module one. We'll be having eight modules. Eighth module will be taken live by me for only the success board students. And secondly, we'll be dealing with questions and concepts. Thirdly, I'll be giving you the assignments. Assignment would be consisting about 70 to 80 questions, which you have to solve. And the fourth thing is to know the fractions and percentage. What actually is percentage? All right. So till the time you do not know what fractions, what numerator, what denominator actually is, you cannot solve the questions. So for this, in this value, in this slide, we will be studying about percentage and fraction. So what actually percentage is? Percentage consists of two terms. First is per and second is cent. So per means like we say per person or per category. So per means for each and cent means each value of 100. So percent means for each value of 100. So let's say it is like this is a pizza. Pizza is being cut into six slices. Out of these six slices, let's say three slices are the we are comparing three slices. Okay. So in this pizza, three slice is the numerator because we are comparing the value of number of slices of pizza out of six. So six is the denominator and three is the numerator. All right. So the fraction here will be 3/6, that is 1/2. But we need to calculate the percentage. Percentage means for each value of 100. This is one pizza. If we have to calculate in the, for each value of 100, we'll be calculating 3/6 into 100. That is 1/2 into 100. It is 50%. So three slices of pizza will be 50%, will amount to 50% of that pizza. All right. So now you all know how to do the fractions and how to deal with the percentage. Say in fraction, there are two terms. First is numerator and the second is denominator. What numerator actually is, numerator tells you the numerator denotes the value which is to be compared, and denominator is the value from which like what we actually call is I can go like आधार. वी से लाइक इस आधार पे हम कंपेयर कर रहे हैं. जैसे अगर हम किसी चीज को भी कंपेयर कर रहे होते हैं तो जिस वैल्यू को हम कंपेयर करेंगे वो न्यूमरेटर होगा, पर जिसके बेसिस पे हम कंपेयर करेंगे उसको कहेंगे डिनोमिनेटर. ऑल राइट. सो न्यूमरेटर इज द वैल्यू विच विल बी कंपेयर्ड एंड द डिनोमिनेटर विल बी द बेस वैल्यू फ्रॉम विच विल बी कंपेयरिंग दैट न्यूमरेटर. ऑल राइट. And for calculating the percentage, we'll be calculating for each value of 100. So we'll be multiplying it by 100. So the percentage is numerator upon denominator into 100 to calculate the percentage. So I hope you are clear with the percentage and fractions till now. So moving on to next slide.
Fractions. See, many of you have a fear of solving maths, and you all go like a fraction हमसे हो नहीं पाएगा. We cannot actually solve these questions. So what I have done is I have made it a bit easy by showing you a flow chart so that you can remember easily. See, you need to retain all the things, all right? So you do not have to be like हम यहाँ पे पढ़ लेंगे और फिर उसके बाद में रिकॉर्डिंग फिर से देख लेंगे. You'll waste your time. You'll end up wasting your time. So for understanding the fractions, you need to know fractions are divided in two parts. The first part is numerator and the second part is denominator. Numerator is how many sections of the fraction are being represented or being compared or being talked about. And denominator is the how many parts of the whole has been divided into, or the base value, or the value by which we'll be comparing. So if I say this pizza is being cut out by here, what is the fraction of this particular pizza? It will be 1/8. Why 1/8? The numerator will be one. We are comparing one slice of pizza and it is one. All right. So the how many slices are there in total of this pizza? It's eight. So the fraction will be 1/8. All right. Now the second thing is unitary method. You need to know unitary method. Unitary method is very simple method. Unitary method, let's understand this by the help of the question. So the question goes like 10 apples cost for 100 rupees. Find the cost for 6 apples. So this says the 10 apples cost for 100 rupees. All right. So let's say you went to market for buying apples, and you asked the rate, and the rate was 10 apples, 100 rupees for the 10 for an for 10 apples. Okay. So you were like, no, it's now बहुत महंगा हो गया. अब इतना तो खरीदना नहीं है. So you are reducing the cost of the apples. So in order to know कि कितने बजट में कितना एप्पल मिलेगा, to calculate that you need to go with the unitary method. The unitary method is for any unit of x, the value is y. So the unit so the value of one will be y by x. So it is 10 apples cost 100 rupees. So here x will be 10 and y will be 100. Okay. So the value of x will be 10 apples, and the value of y will be 100 rupees. So the unitary method goes like the value of 10 apples is 100 rupees. So the value of one apple will be 10 rupees. All right, 100 by 10. So it will be 10 rupees. So the value of one apple is 10 rupees. So what will be the value of six apples? So for any value of z, here z will be 6. All right. So this is the formula, but you do not need to know the formula. You need to know the concept, because when you will be applying this, you will not be remembering the formulas, and you will directly solve it by the concept. All right. So for any value of z, here z will be 6, y by x is 10, and the value of z is, let's say, like it is 6, all right? So what will be the value of 6 apples? 10 into 6, that is 60 apples. So I guess you are now clear with the unitary method. So unitary method is like 10 apples are cost for 100 rupees. And what will be the cost of 6 apples? So if 10 apples cost 100 rupees, so the one apple will be the cost of one apple will be 100 by 10, that is 10 rupees. All right. So what will be the cost of 6 apples? See, one apple cost for 10 rupees, two apple will cost for 20 rupees, three apples will cost for 30 rupees, and likewise, six apples will cost for 60 rupees. So I hope you are now clear with the unitary method. So let's move on. We'll be discussing four basic types of questions. So these questions are very easy. When you'll get to see the questions, you'll be like, it's damn easy. The questions look alike. The answer would be same. But no, the answers are not same because the variables and the values are being swapped. So while we swap the values of the variable and the numbers, the base value and the comparing value changes, because of which the answer changes. So always remember, they are not same. So let's see what is type one. So the in this type one question, A is what percent of B? So A is what percent of B? Here we are comparing A with respect to B. All right. So we want to know कि A की क्या वैल्यू होगी. सी A की कोई इंडिविजुअल वैल्यू होगी, B की भी कोई इंडिविजुअल वैल्यू होगी. All right. So what this question asks is A is what percent of B? That means A की क्या वैल्यू है B के रिस्पेक्ट में. ठीक है, इन दोनों की तो अलग अलग वैल्यू है, पर अगर हम इनको कंपेयर करते, लाइकवाइज वी कंपेयर सम कोचिंग्स कि एक्स की ये वैल्यू है, इसमें इन्होंने 10 रैंक्स, टॉप 10 रैंक्स को जो है पब्लिश किया. वाई की ये वैल्यू है, इन्होंने टॉप 20 रैंक्स को पब्लिश किया. बट व्हाट इफ वी कंपेयर एक्स एंड वाई ऑल टुगेदर?
So we'll be comparing the ranks, we'll be comparing the mentors, we'll be comparing the materials, we'll be comparing the quality of video series, the compendiums of GK. So likewise, in this question, it's like, what is the value of A with respect to B? All right. So see, let's say value of A is 40 and value of B is 50. So what is the value of A with respect to B? So we are comparing the value of A. So the numerator will be A and the denominator will be B. So the fraction will be A by B, but we are calculating for each value of 100. Remember this term known as quotient. This always aims at for each value of 100. So the fraction is A by B because we are comparing A with respect to B. So the numerator will be A and the denominator will be B. We are calculating the percent for each value of 100. So the formula for calculating A is what percent of B is A by B into 100. This actually is not the formula, but the concept. It is the derived formula by the concept. This question is being asked by CLAT and other law entrance tests repeatedly. So remember this, how to solve this. In this, the fraction is A by B. We are calculating percent, so multiplying it by 100. The value of A is 40. The value of B is 50. We'll be comparing it now, and we'll be solving. The answer will be 80%. Okay. So always remember, do not convert this fraction into simpler fraction and divide 40 by 50. और यहाँ से जीरो जीरो उड़ा देंगे, फिर 4/5 बचेगा. ऐसे मत करना. ऑलवेज वॉट यू नीड टू डू इज, हमेशा जो डिनोमिनेटर होता है, डिनोमिनेटर इज द मल्टीपल ऑफ 100. ऑलवेज ऑलवेज, नॉट ऑलवेज बट इन मोस्ट ऑफ द केसेस. ओके, सो डू नॉट डिवाइड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. Try to eliminate denominator with this 100. All right. So what ऐसा करने से तुम्हारा टाइम बच जाएगा. ठीक है. Next type is B is what percent of A. Now if you see here, it was A is what percent of B, and here it says B is what percent of A. Isn't the question same? Yes, the question is same. But what actually happened is the position of A and B is being swapped, and because the position of A and B is being swapped, the value will be different. Why the value will be different? Here we were comparing A with respect to B. So we were comparing A with respect to B. The numerator was A, the denominator was B. Here we are comparing B with respect to A. So the numerator won't be A but B. Why? Because we are comparing B. We are comparing B with whom? We are comparing it with A. All right. So the numerator will be B and the denominator will be A. So the fraction goes like B by A, but we are actually calculating percent for each value of 100. So the answer for this question will be B by A into 100. I hope you all get this. So the value of A is again 40 and B is 50. These are the assumed values. Do not take this seriously. अगर कहीं पे भी ये क्वेश्चन आता है तो do not blindly put this formula or by blindly put this values in those questions. These are just these this these values are just to help you understand better. All right. So in this, B is what percent of A? So B will be the numerator, A will be the denominator. We are calculating percent. That means for each value of 100. So the formula will be B by A into 100, and we'll solve it. B is 50, so 50 upon 40 into 100. I always told, do not eliminate numerator with the denominator. You always have to eliminate the denominator with this 100. All right. So when you'll be eliminating this, you'll get to know the calculation is easy, rather than eliminating the denominator and numerator by itself. All right. So the answer will be 125%. I hope you get this question as well as the previous one. A is what percent of B? A is being compared with respect to B for each value of 100. And in this question, we are comparing B with respect to A for each value of 100. All right. So now type 3 is slightly different, but you will get to see type 3 and type 4 are similar. All right. Just like type 1 and type 2. In this question, it says A is how much percent less than B. All right, so we are comparing the value. We are not comparing A with respect to B here. We are comparing the difference between A and the difference between B with respect to B by 100. Why by 100? Because here it says percent for each value of 100. We need to calculate all this for each value of 100. So this is A is how much percent less than B. So it says, the question says you to calculate the difference, the difference upon the value of B for each value of 100. So the formula will be B minus A. Why B minus A and not A minus B? Say, see, it says A is how much percent less. It already assumes that the percentage of A and percentage of B is less. So
all what we need to do is b is the bigger value and a is the smaller value. So we'll be the formula will be b minus a upon b into 100. All right. So let's again assume a is 40, b is 50, and the formula will be b minus a upon b into 100. Why upon b? Okay, here's a pro tip. कभी भी कोई भी वेरिएबल अगर दैन के बाद आता है ना, तो वो हमेशा डिनोमिनेटर में चला जाएगा. ठीक है, डू यू ऑलवेज रिमेंबर दिस कि कभी भी कोई भी वेरिएबल, कोई भी नंबर डिनोमिनेटर में तभी जाएगा जब उसकी इस क्वेश्चन स्टेम में दैन के बाद अगर उसकी बात की गई है, तो वो हमेशा डिनोमिनेटर में जाएगा. वाई डिनोमिनेटर में जाएगा? क्योंकि ओरिजिनली इफ यू रीड द क्वेश्चन, इट सेज ए इज हाउ मच परसेंट लेस दैन बी. सो ऑल यू आर कंपेयरिंग दिस दिस पोर्शन, यू आर कंपेयरिंग इट विद रिस्पेक्ट टू बी. ऑल राइट, so it will be a b minus a upon b into 100. So I hope I am clear till here. So the fraction is 10 by 50 into 100. Again, it seems 1 by 5. We can cancel out. Do not do this. Eliminate the denominator with the 100. All right. So you'll be getting 20% answer. Now here it says b is how much percent more than a. Isn't the question similar? Slight difference. What was the difference? Here it was a is how much percent less than b. Here it is b is how much percent more than a. Okay. We are again comparing the difference of A and B with respect to A, not B, because then ke baad A hai the first thing. The second thing, while you will be reading the question, you will get to know this whole part is being compared with A. All right. So what actually will be in the numerator? A. What actually will be in the what actually will be in the numerator? A or A. What actually will be in denominator is A, and what actually will be in numerator is the difference between B and A. All right. So again, we'll be assuming A is equals to 40, B is equals to 50. The formula or the derivative for solving this question stem particularly is B minus A upon A into 100. So it will be 10 upon 40 into 100, and which will lead us to the answer of 25%. So B minus A upon A into 100, the fraction will be 10 upon 40 into 100, and the answer will be 25%. All right. So let's move on. So then now fourth thing, I'll be giving you a chart. This chart will mainly focus upon how to convert fractions into percent. All right. So bahut baar humne dekha hai questions mein it says 16.66%, 9.09%, 11.11%. How to calculate this 12.5% or 7.28%? Like how can we, this is a inhuman calculation type question. For 7.28% kam fraction mein banane baithenge to time chala jayega aur question solve nahi ho payega. तो टाइम इज ऑफ एसेंस हियर. ऑलराइट, सो यू नीड टू लर्न दिस चार्ट. यहाँ पे थोड़ी सी मेहनत करके ये चार्ट को समझना पड़ेगा. सो वन इज इक्वल्स टू 100%, यू ऑलरेडी नो दिस. 1/2 विल बी 50%, विल बी डिवाइडिंग 1/2 व्हिच विल बी लाइक 1/2, एंड 50 को अगर 100 को हम 2 से डिवाइड करेंगे इट विल बी 50. सो इट्स 50%. 1/3 इज 33.33%. हियर इफ यू डिवाइड इट बाय 3 इट विल बी 1/3, एंड इफ यू डिवाइड 100 बाय 3 यू विल बी गेटिंग 33.33%. So 1/3 is 33.33%. 1/4 is 25%. This I assume you all know. 1/5 is 20%. I assume you all know these five things. These five data you must be remembering. You must be knowing. You should not have any problem in memorizing these five things. Or I assume many of you have already memorized these five things. All right. So thodi si mehnat aur karni padegi. You need to know 1/6 is 16.66. How can we memorize this? 1/6 is equal to 16.66%. हमें तो रटना ही नहीं आता, हमसे रटा नहीं जाता. So what to do? See, here it's 6 and here it is 6.66. यहाँ पे 6 कॉमन है, यहाँ पे भी 6 कॉमन है. वेर एवर यू सी 16.66%, यू शुड ब्लाइंडली बी लाइक द फ्रैक्शन इज 1/6. ओके, सो दिस वे यू कैन रिमेंबर 1/6 इज इक्वल टू 16.66%. 1/7 इज इक्वल टू 14.28. हाउ कैन वी रिमेंबर 14.28? यहाँ तो 6 था, तो यहाँ पे याद हो गया. यहाँ पे कैसे याद होगा? सी हियर इट 7, हियर इट इज 14, हियर इट इज 2. 7 2s are 14. ऑलराइट, सो यू कैन रिमेंबर इट लाइक दिस. 1/7 इज इक्वल टू 14.28%. 1/8 is 12.5%. अब 1/8 को कैसे याद करें? सी यहाँ पे हमें पता है 1/4 is equals to 25%. All right. So if we divide 1/4 by 2, it becomes 1/8. Like if we divide it, I'll show you here. 1/4, we'll be dividing it by 2. Here it will be 1. The fraction, this fraction will be reciprocated, and this will become 1/8. All right. So this is 1/8, and if we divide 25 by 2, it will become 12.5%. So 1/4 is 25%. This we all know. 1/8 will become 12.5%. This can be, memorized by logic.
कि अगर हम 4 से 1/4 को 2 से डिवाइड कर रहे हैं तो 25% भी 2 से डिवाइड होगा. सो इफ वी आर डिवाइडिंग 1/4 इट बिकम्स 1/8 एंड इफ वी डिवाइड 25% बाय 2 इट विल इट बिकम्स 12.5%. सो 1/8 इज 12.5%. 1/ सी यहाँ पे ना कोई ट्रिक नहीं है पर यहाँ पे एक पैटर्न है. 1/9 इज इक्वल्स टू 11.11% एंड 1/11 इज इक्वल्स टू 9.09%. सो कैन यू सी दिस, 1/9 पे 11.11 है और 1/11 पे 9.09 है. So you can remember this by drawing a pattern in yourself, in your mind, all right? 1/10 is 10%. I assume you all know this. This is pretty simple. So you have already done till 1/10. Congratulations. You know this 10 of these 10 datas. If you know these 10 datas, I am damn sure you can, you know, you can derivate these 20. Likewise, we derivated from 1/4 and 1/2 and 1/3. Let's see how. So 1/11 tak ho gaya. 1/12 is 8.33%. 1/12 and 1/6. Isn't this the half of 1/6? Yes, it is. So if we divide 1/6 by 2, it will be 1/12. And if we divide 16.66%, it will be 8.33%. All right. So we did 1/12 also. We need to understand, we need to learn 1/13. Dekho sab cheez ki tricks nahi hoti, and I do not have any trick for this. So 1/13 will be 7.69, and you need to remember this. 1/14 is 7.14. Iski trick ye hai ki yahan pe bhi 14 hai, yahan pe bhi 14 hai. Jahan pe bhi 14 dikh jaye aur 14 ka half 7 dikh jaye, to matlab kya hoga, 14 hoga, theek hai. 1/14 is equals to 7.14%. 1/15 is equals to 6.66%. I am sorry, I can't help it. You need to remember this by yourself. So till now you need to remember 1/13, you need to remember 1/15. You can do 1/14 and 1/12 by logic, all right, and 1/11 by pattern. Here it's 1/16. 1/16 leads to 6.26%. So 1/16 ko kaise yaad kare? Ab 1/16 yahan pe 1/8 hai. If we divide 1/8 by 2, we'll be getting 1/16. And if we divide 12.5% by 2, we'll be getting 6.26%. So magic. We now know 1/16 also. You need to memorize this 1/17. 1/17 is 5.88%. 1/18 ko hum 1/9 se yaad kar sakte. If we divide 1/9 by 2, we'll be getting 1/18. And 1/9 is 11.11%. So what will be the value of 1/18? It will be 5.55%. All right. You need to memorize 1/19. It is 25.26%. You need to know 1/20 is 5%. This is pretty easy. You can do it. Agar tumhe yaad nahi hota to itna to yaad hai na ki 1/10% is 10. 1/10 is 10%. So 1/10 ko 2 se divide karo, 1/20 ho jayega. 10% ko 2 se divide karo, 5% ho jayega. All right. So you only need to know 1/13, 1/15, 1/17, and 1/19. बस ये चार वैल्यूज याद कर लो, बाकी वैल्यूज लॉजिक से याद हो जाएंगे. ये 20 वैल्यूज को याद कर लो. ये 20 वैल्यूज विल बी हेल्पिंग यू इन सॉल्विंग द परसेंटेज क्वेश्चंस फर्दर एंड दे विल सेव योर टाइम. ट्रस्ट मी, दे विल बी सेविंग योर टाइम. यू विल हैव एन एज ओवर अदर्स. ऑलराइट, सो लेट्स मूव ऑन. विल बी अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ सक्सेसिव परसेंटेज चेंज. बट सी, अगर कोई भी चीज कॉम्प्लेक्स लगती है, कोई भी चीज लगता है कि थोड़ा सा डिफिकल्ट है, डो नॉट लीव द सेशन इन बिटवीन. ट्राई टू अंडरस्टैंड द होल थिंग. You will be getting that. You will be acing it. You will be acing percentage section. It's pretty easy. All you need to do is know the concept, practice the questions, and you will be done with the percentage chapter. And likewise, we'll be done with all the topics which are being asked in CLAT and other law entrance tests. Believe me, they are very easy. They are pretty easy. The only problem is of time. All right. So you need to manage time. You need to have a good practice on that topic. On each topic, you will be acing it. So let's move on to multiplying factor. For understanding successive percentage change, you need to know what actually multiplying factor is. So I hope you will be learning this table, because this table will actually help you to, you know, to derive what actually will be the multiplying factor in those questions which are being asked. All right. So let's say if there is an increase by 50%. So can't we say 50% is equal to 1/2? This is what we learned in the previous slide. 1/2 is 50%. So actually increase kitne ko raha hai? 1/2 ka ho raha hai. Par increase ho kis pe raha hai? Whole pe ho raha hai. Whole means pure pe ho raha hai. To ab jab 50% 1/2 hai, to iska matlab kya hai? Hum compare kisko kar rahe hai? Hum 1 ko compare kar rahe hai. Aur compare kis basis pe kar rahe hai? Hum 2 pe kar rahe hai. To yahan pe jo whole value hai, wo whole value kitni hai? Wo whole value 2 ki hai. To agar whole value 2 ki hai, तो अगर हम होल लिखेंगे तो होल क्या होगा? वो वन होगा. वन इज दी एक्चुअल पार्ट इन विच वी टुक आउट. वी सेड कि इंक्रीज हो रहा है 50% का. तो 50% इज हाफ, मतलब वन पे हाफ का और इंक्रीज हो रहा है. तो दैट विल बी 1 + 1/2. ऑलराइट, सो विल बी इंक्रीजिंग हाफ
ऑन वन. सो द एक्चुअल थिंग विल बी लाइक इफ आई से कि एक कोई पेंसिल है उसकी वैल्यू 10 रुपीज है एंड उस पेंसिल पे 50% का इंक्रीज होता है क्योंकि वो पेंसिल बहुत ज्यादा फेमस हो गई. उसको एलन मस्क ने ट्वीट कर दिया कि इस पेंसिल से लिखो, ये पेंसिल मार्स में भी काम करेगी. तो उसका प्राइस 50% बढ़ गया. तो अब जब उसका प्राइस 50% बढ़ गया तो उसकी एक्चुअल वैल्यू क्या होगी अब? तो उसको ऐसे हम कैलकुलेट करेंगे, पहले हम लिखेंगे 10, 10 इज एक्चुअली दी ओरिजिनल वैल्यू. देन वी विल बी इंक्रीजिंग द 50%. 50% ऑफ व्हाट? 50% ऑफ वन. ये दी होल वैल्यू इज वन. ऑलराइट, सो 1/2 इंटू वन विच इज इक्वल्स टू वन, 1/2. ऑलराइट, सो इफ विल बी एडिंग 1 + 1/2 विल बी गेटिंग 3/2. नाउ व्हाट एक्चुअली इज 3/2? दिस 3/2 इज आर मल्टीप्लाइंग फैक्टर. दिस इज मल्टीप्लाइंग फैक्टर. विल बी यूजिंग दिस. हाउ विल बी यूजिंग दिस? सो लेट्स सी. राइट नाउ आई सेड कि एक पेंसिल है उसकी वैल्यू 10 रुपीज है और वो 50% इंक्रीज करता है. तो 50% मतलब 1/2 इंक्रीज करेगा. तो पेंसिल है 10 रुपीज. इफ आई सॉल्व दिस विद बाय द लॉन्ग मेथड, इट विल बी फर्स्ट आई विल राइट 10. सो आई विल बी लाइक 10 + 50% ऑफ 10. सो हाफ ऑफ 10, हाफ ऑफ 10 इज 5. सो 10 + 5 दैट विल बी 15. यहाँ पे हमारा टाइम वेस्ट होगा. सी आई टुक इजी नंबर्स एंड इजी एग्जांपल टू एक्सप्लेन यू, बट वहां पे क्लैट में ये नहीं बोलेगा कि एक पेंसिल है उसका दाम ऐसा हो गया, एलन मस्क ने ट्वीट कर दिया, ऐसा ऐसा कुछ नहीं होने वाला. ठीक है, मैं सिर्फ ऐसा बता रहा हूँ ताकि तुम्हें समझ में आ जाए. ठीक है, ऐसा वहाँ पे क्वेश्चन टिपिकल होने वाले हैं, वहाँ पे क्वेश्चन की लैंग्वेज समझनी पड़ेगी, उसके लिए मल्टीप्लाइंग फैक्टर समझना बहुत ज्यादा जरूरी है. तो अब यहाँ पे हमने लॉन्ग मेथड से किया एंड द आंसर इज 15. बट वॉट इफ वी अप्लाई मल्टीप्लाइंग फैक्टर? लेट्स सी. अगर 1 पे 50% का इंक्रीज हो रहा है, दैट इज 1/2. 1/2 पे, अगर 1/2 पे इंक्रीज हो रहा है तो हम +1 करेंगे तो 3/2 हो जाएगा. 3/2 ऑफ, 3/2 ऑफ द कॉस्ट ऑफ पेन. और वो पेंसिल कितने की है? 10 रुपीज की है. तो विल बी सॉल्विंग इट बाई 3/2 इंटू 10. ऑल राइट, सो इफ यू सॉल्व 3/2 इंटू 10, इट विल बी यू नो इट विल बी कैंसल आउट बाई 5. ऑलवेज डू नॉट डू नॉट सिंप्लीफाई दी फ्रैक्शन, बट रादर ट्राई टू एलिमिनेट द डिनोमिनेटर विद द होल वैल्यू. सो दिस विल बी कैंसल आउट एंड दिस द फाइनल आंसर विल बी 15. तो क्या इसमें पेन लगाने की जरूरत थी क्या? बिल्कुल भी नहीं थी. सीधी सी बात था, 50% का इंक्रीज मतलब 1/2 का इंक्रीज, 1/2 का इंक्रीज मतलब 3/2 विल बी द मल्टीप्लाइंग फैक्टर. ऑलवेज कुछ भी वैल्यू दिया हो, 100 दिया हो, 10,000 दिया हो, 50,000 दिया हो, यू कैन कैलकुलेट विदाउट यूजिंग द पेन. बट उसके लिए प्रैक्टिस की जरूरत है. तो अभी से मत करने लगना कि अभी नहीं आ रहा तो मतलब आएगा नहीं, ऐसा नहीं है. ठीक है, सो द नेक्स्ट एग्जाम्पल इज डिक्रीज बाई 25%. सो वट वट एक्चुअली इज 25%? 25% इज 1/4. तो अब डिक्रीज हो रहा है, अभी तक तो हमने इंक्रीज पढ़ा, अब डिक्रीज को कैसे सॉल्व करेंगे? इट्स सिंपल. 1/4 का देखो, यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे 1/4 है. ठीक है, तो 1/4 का डिक्रीज हो रहा है. डिक्रीज किसके ऊपर होगा? होल के ऊपर होगा. सो यहाँ पे हम क्या करेंगे? 1 - 1/4. सो इफ वी कैलकुलेट दिस 1 - 1/4, आर वैल्यू विल बी 3/4 एंड दिस 3/4 इज द मल्टीप्लाइंग फैक्टर. दिस 3/4 विच वी गॉट बाई सिंप्लीफाइंग द यू नो द इक्वेशन 1 - 1/4, द वैल्यू विल बी 3/4 एंड द मल्टीप्लाइंग फैक्टर विल बी 3/4 ईयर. सो इफ आई से कि कोई पेंसिल की वैल्यू 10 रुपीज थी और अब उसको जो है नो लेट्स से कोई पेन की वैल्यू 40 रुपीज थी, वाई आई टुक 40 ताकि यहाँ पे कैंसिल हो जाए और थोड़ा कैलकुलेशन ईजी हो जाए तो तुम्हें सुनने में अच्छा लगेगा. ठीक है, लेट्स से इफ आई से कि कोई पेन की वैल्यू है 40 रुपीज और एलन मस्क ने ट्वीट किया, नहीं आ रही है पेन, अच्छी नहीं है, इसकी इंक जैम हो जाती है, अच्छे से नहीं चलती, फर्स्ट फर्स्ट के चल रही है ये. ठीक है, अटक अटक के पेन चल रही है. मैं ऐसे पूरा सर्कल बनाना चाह रहा था पर यहाँ पे डॉटेड सर्कल बन गया है, क्या करूँ अब मैं इसे? तो इस पेन को नहीं यूज करना, और मैं सजेस्ट कर रहा हूँ ट्विटर पर कि इस पेन को मत यूज करो, जिसकी वजह से 25% का डिक्रीज हो गया. और फॉर दैट मैटर, इफ आई हैव टू यू नो हैव टू टेक अ लाइव एग्जाम्पल, कोको कोला की बॉटल, कोको कोला का कैन रखा हुआ था, तो कोको कोला कैन इज ऑफ 40 40 रुपीज एंड उसको रोनाल्डो क्या करता है, उसको हटा करके हटा देता है, कहता है नहीं पानी पियो और ये सब चीजें मत पियो, ये सब चीजें अनहेल्दी होती है. तो 25% का डिक्रीज हो जाता है. तो वॉट एक्चुअली इज द कॉस्ट ऑफ द कोको कोला कैन नाउ? विल बी कैलकुलेटिंग इट इजिली बाई 3/4 × 40. सो दिस विल बी कैंसल आउट हियर बाई 10 एंड द एक्चुअल वैल्यू नाउ आफ्टर द रिडक्शन ऑफ 25% विल बी 30 रुपीज. ऑल राइट, सो आई होप यू गेट टू नो दिस टेबल, यू गेट टू नो वट मल्टीप्लाइंग फैक्टर एक्चुअली इज, हाउ टू डील विद मल्टीप्लाइंग फैक्टर. नाउ लेट्स मूव ऑन टू सक्सेसिव परसेंटेज चेंज. सो हियर हियर इट इज द कॉस्ट, लाइक हियर इट इज द कॉस्ट ऑफ सक्सेस बोर्ड ऑनलाइन प्रोग्राम इज 5,000. ऑल राइट, पर यहाँ पे क्या होता है ना,
14 नवंबर को चिल्ड्रंस डे पे जो सक्सेस बोर्ड का प्रोग्राम है वो 20% लेस पे बेच दिया जाता है। ऑफर होता है, ऑफर में बोला जाता है कि हम किसी भी कोर्सेज को, अपने ऑनलाइन प्रोग्राम कोर्सेज को 20% लेस पे हम सबको अवेल करवाएंगे। तो जिसको भी लेना है वो क्या कर सकता है, वो 20% लेस पे क्या कर सकता है, हमारे ये प्रोग्राम को खरीद सकता है। तो ऑन द ओकेजन ऑफ चिल्ड्रंस डे नाउ द ओरिजिनल प्राइस इज 5,000। लेट्स सॉल्व इट बाय द लेंथीएस्ट मेथड दैट वी लर्न इन स्कूल विच इज ऑफ नो यूज नाउ। एक्चुअल वैल्यू इज 5,000, डिक्रीज इज ऑफ 20%। वॉट एक्चुअली इज 20%? 1/5, 1/5 का डिक्रीज हो रहा है। ऑल राइट, सो 1/5 का डिक्रीज हो रहा है, तो हियर विल बी राइटिंग 5,000। 5,000 में हम 1/5 ऑफ 5,000 डिक्रीज करेंगे, तो 20% हम डिक्रीज करेंगे, 20% इज 1/5। ऑल राइट, सो हम 1/5 ऑफ 5,000 क्या होगा, 1,000 होगा। तो हम 5,000 से 1,000 को डिक्रीज करेंगे, तो वॉट विल बी गेटिंग, 4,000। सो द एक्चुअल वैल्यू ऑन 14 नवंबर ऑफ ऑल दी ऑनलाइन प्रोग्राम ऑफ सक्सेस बोर्ड विल बी 4,000। ऐसा होने नहीं वाला है, बता रहा हूँ बस, दिल पे मत लेना। तो यहाँ पे 4,000 हो गया, ठीक है, वैल्यू चिल्ड्रंस डे पे। पर अगर हम इसको थोड़ा शॉर्ट में फिर से सॉल्व करें तो कैसे सॉल्व होगा? एक्चुअल वैल्यू इज 5,000, डिक्रीज इज ऑफ 20%। मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा, देखो 1/5 का डिक्रीज हो रहा है, होल पे हो रहा है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर विल बी 4/5। सो व्हाट विल बी द कॉस्ट ऑन 14 नवंबर? 4/5 ऑफ 5,000, दैट इज 4,000। आंसर क्या है? सेम है। दिक्कत क्या है? कैलकुलेशन टेक्निक अच्छी हुई है, टाइम कम लगा इसमें, कॉन्फिडेंस आ रहा है, पेन ज़्यादा यूज करने की जरूरत नहीं पड़ रही है, और यही करना होता है एप्टीट्यूड टेस्ट, राइट? सो यू नीड टू रिमेंबर दिस दैट चार्ट, यू नीड टू रिमेंबर द मल्टीप्लाइंग फैक्टर, यू नीड टू रिमेंबर द कॉन्सेप्ट, यू नीड टू नो द फ्रैक्शंस सो दैट यू एक्चुअली नो व्हाट न्यूमरेटर विल बी एंड व्हाट डिनोमिनेटर विल बी, एंड यू डू नॉट असाइन रॉन्ग वैल्यूज टू देम व्हिच विल एक्चुअली लीड यू टू लूजिंग मार्क्स, एंड दैट विल बी एक्चुअली अ सिली मिस्टेक। मिस्टेक हो तो बुरा लगता है, सिली मिस्टेक्स हो तो ज्यादा बुरा लगता है, ठीक है? तो सिली मिस्टेक्स मत करना। ओके, सो हाउ टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ सक्सेसिव परसेंटेज चेंज। सो लेट्स सी, सैलरी ऑफ मेंटर्स एट सक्सेस बोर्ड इज 10,000। फर्स्ट मंथ द सैलरी ऑफ मेंटर्स इंक्रीज बाय 20%, द सेकेंड मंथ द सैलरी ऑफ द मेंटर्स इंक्रीज अगेन बाय 20%। तो यहाँ पे पहले 20% चेंज, मतलब यहाँ पे कोई एक्स वैल्यू थी मेंटर्स, मतलब एक्स जो था वो क्या था हमारा, 10,000 था। अब 10,000 पे फर्स्ट मंथ में 20% का गेन हुआ सैलरी में, फिर उसके बाद सेकेंड मंथ में कंसेक्यूटिवली 20% का गेन हो गया। तो ये जो एक्स, ये जो वाई वैल्यू है यहाँ पे, ये वाई कितना होगा ये हमें कैलकुलेट करना है। सो आई विल बी एक्सप्लेनिंग हाउ टू यूज सक्सेसिव परसेंटेज विद द हेल्प ऑफ मल्टीप्लाइंग फैक्टर। सो लेट्स से इनिशियली कितना था, इनिशियली था 10,000। इंक्रीज कितने का हुआ, इंक्रीज हुआ 20% का, और फिर इस पे इंक्रीज हुआ कितने का, 20% का। ऑलराइट, सो इनिशियली इट वाज 10,000, 20% का इंक्रीज, 20% इज 1/5, 1/5 ऑफ टोटल वैल्यू, सो द मल्टीप्लाइंग फैक्टर विल बी 6/5। ऑलराइट, तो हम 6/5 ऑफ 10,000 करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, आ जाएगा 12,000 आ जाएगा, ठीक है? तो 10,000 से वैल्यू कितनी हो जाएगी, 12,000 हो जाएगी। नाउ अगेन देयर इज एन इंक्रीज ऑफ 1/5 ऑन टोटल। रिमेंबर दिस 20% इज बीन इंक्रीज ऑन द इंक्रीज वैल्यू एंड नॉट द इनिशियल वैल्यू। ऑल राइट, पीपल कमिट दिस मिस्टेक कि वो दोनों बार 20-20% को इनिशियल वैल्यू पे लगा देते हैं। नो, 20% वॉज इंक्रीज ऑन 10,000, यहाँ पे इसकी वैल्यू हो गई 12,000, बट अगेन 20% इज बिंग इंक्रीज, तो दिस 20% इज नॉट इंक्रीज ऑन द इनिशियल वैल्यू ऑफ 10,000 बट एन इंक्रीज वैल्यू ऑफ 12,000। The multiplying factor here again will be 6/5 and we'll be multiplying it by 12,000. So the value will be 14,400. All right. So the actual value we gained is 14,400 after the consecutive increase of 20% in 2 months. All right. I guess you are done with this. You are with me. You now know till here. You are clear with the concepts. You know how to use successive percentage and you know how to make the multiplying factor. अच्छा, यहाँ पे अगर डिक्रीज ऑफ 12-20% होता तो क्या होता, से यहाँ पे इंक्रीज हुआ है तो हमने 1 में 1/5 को ऐड किया, अगर यहाँ पे डिक्रीज होता तो हम 1 में 1/5 को माइनस कर देते, तो वो 6/5 की जगह पे क्या हो जाता, वो 4/5 हो जाता। ओके, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने इतना किया कि यहाँ पे हमने पहले इस पे इंक्रीज किया, फिर से हमने इस पे इंक्रीज किया, हमने थोड़ी सी कैलकुलेशन कम करी मल्टीप्लाइंग फैक्टर से, पर अब हमें सक्सेसिव परसेंटेज का फॉर्मूला लगा के, और भी हम, मैं ये चाहता यहाँ पे 5-6 लाइन लिखूँ मैं, क्योंकि वो एप्टीट्यूड टेस्ट है, मुझे 1 मिनट देना है, मेरा 1 मिनट यहाँ पे सजा के लिखने में चला जाएगा, मेरे को स्टेप मार्किंग नहीं मिलने वाली है, मुझे डायरेक्ट आंसर चाहिए और किसी से मुझे मतलब नहीं है।
तब यहाँ पे देखो टोटल इंक्रीज कितना हो गया, यहाँ पे 14,400 का इंक्रीज हुआ, कितने पे हुआ 10,000 पे हुआ, तो परसेंटेज कितना चेंज हुआ, द चेंज इन द वैल्यू इज 4,400 ऑलराइट, द बेस वैल्यू इज 10,000, विल बी कंपेयरिंग दिस 4,400 ऑन 10,000, सो द फ्रैक्शन विल बी 4,400 अपॉन 10,000 इन 200, सो द परसेंटेज विल बी 44%। अब इसको हम एबी प्रिंसिपल से कैसे कर सकते हैं, देखो एबी प्रिंसिपल से अगर कोई भी वैल्यू डिक्रीज होती है तो हम उसको नेगेटिव मिलेंगे, आ यहाँ पे इंक्रीज हुआ ना तो यहाँ पे भी देखो यहाँ पे भी क्या है प्लस है, यहाँ पे भी क्या है प्लस है, अगर यहाँ पे डिक्रीज होता ना किसी भी वैल्यू पे डिक्रीज होता तो हम यहाँ पे नेगेटिव साइन लेते, बट सिंस इट इज एन इंक्रीज इन द वैल्यू वी आर टेकिंग प्लस साइन, ऑलराइट, इफ देयर इज एन डिक्रीज इन द वैल्यू वी विल बी टेकिंग अ नेगेटिव साइन, बट देयर इज एन इंक्रीज इन द वैल्यू सो वी विल बी टेकिंग प्लस साइन। सो व्हाट एक्चुअली एबी प्रिंसिपल सेज इज, एबी प्रिंसिपल टॉक्स, एबी प्रिंसिपल इज ए प्लस बी प्लस ए बी अपॉन 100, ऑलराइट, लेट मी मिनिमाइज माय वीडियो, ऑलराइट, सो एबी प्रिंसिपल सेज, एबी प्रिंसिपल सेज ए प्लस बी प्लस ए बी अपॉन 100 विल गिव यू द रिजल्टेंट, ऑलराइट, रिमेंबर दिस इज ओनली, दिस प्रिंसिपल इज ओनली यूज्ड इन इंटीजर्स, इंटीजर्स मतलब 20%, 20%, 10%, 40%, अगर कहते 1/2 से इंक्रीज हो रहा है तो ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, ठीक है, ध्यान रखना है दिस फॉर्मूला इज नॉट फॉर द फ्रैक्शंस। यहाँ पे हम इजिली कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, 20 + 20 + 400 / 100, हाउ दिस 400 केम, ए इंटू बी, 20 × 20 बिकम्स 400 / 100, सो द फाइनल वैल्यू विल बी 44%, एंड दिस 44% इज एक्चुअली व्हाट वी कैलकुलेटेड बाय द लॉन्ग मेथड, इजंट इट, सो वी विल बी सेविंग टाइम बाय सॉल्विंग इट बाय एबी प्रिंसिपल, ऑलराइट, यू नीड टू नो द फॉर्मूला फॉर सॉल्विंग द इक्वेशंस व्हिच आर बीइंग गिवन इन फ्रैक्शंस, सो इफ द वेरिएबल्स आर बीइंग गिवन इन फ्रैक्शंस दैट 1/2 का इंक्रीज हो रहा है या 3/4 का डिक्रीज हो रहा है, सो द एबी प्रिंसिपल विल बी ए प्लस बी प्लस ए बी, रिमूव दिस बाई 100, ऑल राइट, सो लेट्स मूव, वट आर द एप्लीकेशन ऑफ सक्सेसिव परसेंटेज चेंज, स्पीड, मतलब कोई भी ऐसी वैल्यू जो किसी भी दो वैल्यूज के प्रोडक्ट से मिलती है, एनी वैल्यू विच इज बीन डिराइव्ड फ्रॉम द प्रोडक्ट ऑफ टू डिफरेंट वैल्यूज, उसमें हम क्या कर सकते हैं, वी कैन यूज सक्सेसिव परसेंटेज चेंज, ऑल राइट, सो स्पीड इन टू टाइम इज डिस्टेंस, वी कैन कैलकुलेट दिस बाय सक्सेसिव परसेंटेज चेंज, अगर हमें कोई भी कैलकुलेशन दी जाती है, कोई भी क्वेश्चन दिया जाता है इस टॉपिक, इस कॉन्सेप्ट पे, टाइम इन टू एफिशिएंसी इज वर्क, ब्रेथ इन टू लेंथ इज एरिया, दिस इज वेरी कॉमन, वेरी सिमिलर, वेरी स्कोरिंग क्वेश्चन, इसमें ऐसे बोल देगा कि कोई भी एक लेट्स से एक रेक्टेंगल है और वो रेक्टेंगल का एरिया एक्स है, ठीक है, अब इसकी ब्रेथ में 10% से बढ़ा दूँ और इसकी इसकी लेंथ में 10% से बढ़ा देता हूँ, इसकी ब्रेथ में 20% से बढ़ा देता हूँ, तो वॉट विल बी द एक्चुअल, यू नो, एक्चुअल इंक्रीज इन द एरिया, सो लेट्स से 10% का इंक्रीज हो रहा है, सो द वैल्यू विल बी इन पॉजिटिव, 20 विल ऑल्सो बी पॉजिटिव बिकॉज देयर इज एन इंक्रीज ऑफ 20%, प्लस ए बी अपॉन 100, ए इज 10, बी इज 20, द वैल्यू विल बी 200 / 100, विच विल बी, यू नो, विच विल लीड टू 2, सो 10 + 2 = 30 एंड +2 = 32, ऑल राइट, सो इफ यू कैलकुलेट इट बाई लॉन्ग मेथड यू विल गेट 32%, इफ यू कैलकुलेट बाई ए बी प्रिंसिपल यू विल बी गेटिंग 32%, यू नीड टू सॉल्व दिस क्वेश्चन लाइक दिस, दिस क्वेश्चन, दिस सेट क्वेश्चन, द मैक्सिमम मार्क्स वाला क्वेश्चन, वोट वाला क्वेश्चन, इन द क्वेश्चन वेयर इट सेज कि इतने नंबर ऑफ, इतनी परसेंटेजेस ऑफ वोट इनवैलिड है बट दिस परसेंटेज ऑफ वोट्स आर वैलिड, हाउ टू फाइंड आउट ऑल दिस क्वेश्चन, द पी वाई क्यू आई विल बी डिस्कसिंग इट इन मॉड्यूल 8 विद द स्टूडेंट्स ऑफ सक्सेस वोट ऑनली, ऑल राइट, so make sure if you want to attempt that you join this maths hope series, rate into quantity is price, these concepts are there in which we can use successive percentage change, all right, so next is increase or decrease in percentage, so how can we, you know, how can we find the increase or decrease in percentage in a very less amount of time, so let's say, see, you need to know, forget this for a time being, forget this, let's see what this is, what this question talks about, if Raghu's age is 20% more than Rahul, then by how much percent is Rahul's age less than Raghu, ab yahan pe to dikkat ho gayi na,
पिछले सारे वैल्यूज में तो वो हमें एक इनिशियल वैल्यू दे रहा था जिसमें हम परसेंटेज कैलकुलेट कर रहे थे, पर अब इस पे तो हमें इनिशियल वैल्यू दिया ही नहीं, तो हम कैसे कैलकुलेट करें? इट्स सिंपल, पिछले वाले में वैल्यूज दिया हुआ था, ठीक है? पिछले सारे क्वेश्चंस में दे गेव अस द इनिशियल वैल्यूज एंड सो वी वेर रिक्वायर्ड टू टेक आउट द फाइनल वैल्यूज, बट हियर इट्स गिवन द इनिशियल परसेंटेज, बट नाउ वी नीड टू कैलकुलेट द फाइनल परसेंटेज, ऑलराइट? सो वी डू नॉट नीड टू पैनिक कि हमें इनिशियल वैल्यू नहीं दिया तो हम कैसे इसको सॉल्व कर ले अब, तो कोई दिक्कत नहीं है। हमें क्या करना है, हमें वैल्यूज नहीं फाइंड करनी है, हमें परसेंटेज फाइंड करना है, ऑलराइट? सो हियर इट सेज रघुज एज इज 20% मोर देन राहुल। अब अगर कोई भी रघु का एज लोगे तो दैट कैन अफेक्ट राहुल्स एज, बेटर टू टेक राहुल्स एज एंड देन एज्यूम रघुज एज, बिकॉज वी हैव बीन गिवन अ कंडीशन कि रघु की एज 20% ज्यादा है राहुल से, ठीक है? लेट राहुल्स एज बी 100, सो व्हाट विल बी द रघुज एज? 20% ऑफ 100, सो व्हाट इज 20%? 1/5, देयर इज एन इंक्रीज इन 20%, सो मल्टीप्लाइंग फैक्टर विल बी 6/5, सो 6/5 × 100 विल बी इक्वल टू 120। अब ये मत देखो, ठीक है, 20/100 / 100 + 100 ये तुम्हारे लिए नहीं, अब तुम्हें समझ में आ गया, ये बस अब अच्छा लगने के लिए कि यार अगर हमें नहीं पता था तो हमें ऐसा करना पड़ता, पर अब हमें पता है, हम एक लाइन में करके चले जाएंगे आगे। छोटा सा सवाल है, चेंज कितने का है? 20 का है। चेंज है किस पे? व्हाट आर वी एक्चुअली कंपेयरिंग? वी आर एक्चुअली कंपेयरिंग 20। व्हाट वी आर कंपेयरिंग 20 ऑन, वी आर कंपेयरिंग 20 ऑन राहुल्स एज, ठीक है, रघुज एज, ठीक है, रघु के एज पे कंपेयर कर रहे हैं हम, डैन के बाद रघु है, ठीक है, हमेशा ध्यान देना। तो व्हाट विल बी द चेंज? चेंज इज 20, चेंज विल बी कंपेयर्ड ऑन 120, सो लेस परसेंटेज विल बी, यहाँ पे जो पूछा ना हाउ मच परसेंटेज लेस होगा रघु की एज से राहुल की एज, तो दैट विल बी 20/120 × 100। पर अगर हमें पता है कि यहाँ पे चेंज कितने का होने वाला है, 20 का चेंज होने वाला है, 120 पे होने वाला है, तो इट विल बी यू नो इट विल बी 20/120। अब अगर तुम्हें मल्टीप्लाइंग फैक्टर और वो टेबल याद नहीं है, यू विल बी कैलकुलेटिंग दिस लाइक यू विल बी लाइक 0 से 0 उड़ा देते हैं, 2 2/6, क्योंकि यहाँ पे 1200 का कोई फैक्टर नहीं मिल रहा। नाउ व्हाट टू डू? 1/6 × 200, हाउ कैन आई सॉल्व 1/6 × 200 इन यू नो इन फ्यू सेकेंड्स? यू कैन, आई हैव गिवन यू द चार्ट इन विच इट सेज 1/6 × 200, इन विच इट सेज कि 1/6 का जो स्टैंडर्ड फ्रैक्शन है दिस इज इक्वल्स टू 16.66%। सो ऑलवेज रिमेंबर दैट चार्ट, ऑलराइट? सो नाउ रघुज एज वाज मोर देन 20%, सो राहुल्स एज इज लेस देन रघुज एज बाय 16.66% एंड नॉट 20%। बहुत बार हम ये गलती करते हैं कि हमसे कहा जाता है कि उसका नंबर 20% तुमसे ज्यादा आया, तो तुम्हारा नंबर उससे कितना कम होगा, तो हम कह देते हैं 20%। नहीं, वो अपना नंबर तुम्हारे नंबर से कंपेयर कर रहा है, पर जब तुमसे पूछा जाएगा तो तुम अपना नंबर उसके नंबर से कंपेयर कर रहे हो। द बेस वैल्यू इज चेंज एंड सो द परसेंटेज वैल्यू विल बी चेंज, ऑलराइट? सो द ट्रिक हियर इज, यहाँ पे देखो 20% है, ठीक है, तो अगर कभी भी जो है वो 20% क्या होता है, 1/5, अगर कभी भी कोई भी चीज 1/x टाइम्स ग्रेटर है ओरिजिनल वैल्यू से या कोई गिवन कंपेरेबल वैल्यू से, तो जो गिवन कंपेरेबल वैल्यू या ओरिजिनल वैल्यू है वो उस वैल्यू उस ए से उस वेरिएबल से कितना कम होगी, 1/x + 1। यहाँ पे हमने अभी देखा था 1/5 से इंक्रीज कर रहा था, तो कितने से कम था, 1/6 से कम था, ठीक है? तो ये स्टेटमेंट को अब तुम याद रख सकते हो, इसे याद करने की जरूरत नहीं है, कॉन्सेप्ट समझने की जरूरत है। यू विल बी प्रैक्टिसिंग क्वेश्चंस एंड यू विल ऑटोमेटिकली नो कि क्या होने वाला है और क्या नहीं होने वाला है, ठीक है? सो लेट्स सी, हियर वी हैव गॉट सम स्लाइट चेंज इन द क्वेश्चन। हियर इट सेज इफ द प्राइस ऑफ डेनिम जींस इज 10% लेस देन द ओरिजिनल वैल्यू, देन बाय हाउ मच परसेंट इज ओरिजिनल वैल्यू मोर देन द डेनिम जींस? पिछले वाले में बोला था कि जो वेरिएबल है वो ओरिजिनल वैल्यू या कंपेरेबल वैल्यू से ज्यादा है, तो कितना कम होगी ये कैलकुलेट करना था। बट इन दिस क्वेश्चन व्हाट वी एक्चुअली नीड टू कंपेयर इज कैलकुलेट इज कि जो वेरिएबल है वो ओरिजिनल वैल्यू या कंपेरेबल वैल्यू से कम है, तो हमें ये जानना है कि ओरिजिनल वैल्यू या कंपेरेबल वैल्यू से वो वेरिएबल कितना ज्यादा होने वाला है। तब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? लेट द ओरिजिनल वैल्यू बी 100। देखो एक ट्रिक बताता हूँ, कभी भी जब तुम डीआई के क्वेश्चन फर्दर मोर सॉल्व करोगे तो तुम्हें पाई चार्ट मिलेगा, तो
ये पाई चार्ट तो नहीं बनाई है, कुछ मतलब श्रीलंका जैसा बन गया है। ठीक है, मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, ऐसे रुक जाओ। ओके, तो अगर तुम्हें पाई चार्ट जो है बनाने को मिलता है, मतलब अगर पाई चार्ट के क्वेश्चन मिलते हैं और उसमें क्वेश्चंस में वैल्यूज को कंपेयर करने को बोलता है, तो यू कैन टेक दी होल वैल्यू एज 360। व्हाट इज द लॉजिक बिहाइंड, यू नो, बिहाइंड टेकिंग दिस 360? 360 क्योंकि जो पूरा ओवरऑल डिग्री है ना, ये पूरा ओवरऑल डिग्री जो होगा वो कितना होगा, 360 होगा। जो होल है हमारा वो होल कितना है, 360। अगर हम किसी फ्रैक्शन में होल को कंपेयर करते हैं तो हम उन्हें 1 लेते हैं, हम किसी पाई चार्ट में फ्रैक्शन को कंपेयर करेंगे तो हम उसको 360 लेंगे, हम किसी परसेंटेज में किसी भी चीज को कंपेयर करेंगे तो हम होल वैल्यू को क्या लेंगे, 100 लेंगे। ठीक है, ताकि कैलकुलेशन ईजी हो सके। सो नाउ व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ डेनिम जींस? इट सेज 10% लेस है किससे, ओरिजिनल वैल्यू से। द ओरिजिनल वैल्यू इज 100, द 10% विल बी 10 रुपीज। इफ यू कैन नॉट कैलकुलेट द परसेंटेज डायरेक्टली, यू नीड टू नो 10% इज 1/10, 1/10 इज 10। सो अब 10 कम होगा इससे, तो 10 कम होगा तो कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा। सो व्हाट इज द प्राइस ऑफ डेनिम जीन्स, इट इज 90। ओके, तो अब हमसे पूछा है कि ये जो डेनिम जीन्स की प्राइस है ये ओरिजिनल वैल्यू से कितनी ज्यादा है। ठीक है, नो, द क्वेश्चन इज कि ओरिजिनल वैल्यू से, मतलब ये जो डेनिम की जीन्स है, ओरिजिनल वैल्यू है ये डेनिम की जीन्स से कितनी ज्यादा है। ठीक है, सो द चेंज इज 10, द चेंज विल बी कंपेयर्ड ऑन 90। क्यों कंपेयर किया जाएगा 90 से, क्योंकि हम ये कंपेयर कर रहे हैं कि जो ओरिजिनल वैल्यू है, ये जो ओरिजिनल वैल्यू है ये इस डेनिम जीन्स की करेंट वैल्यू से कितनी ज्यादा है। तो हम कंपेयर किससे कर रहे हैं, डेनिम जीन्स से। दैन के बाद कौन आ रहा है, डेनिम जीन्स, तो डिनोमिनेटर में कौन आएगा, डेनिम जीन्स। ठीक है, तो चेंज कितने का होगा, 10 का होगा, होगा किस पे, 90 पे होगा। तो व्हाट विल बी द फ्रैक्शन, 10/90, एंड 10/90 वी कैन से दिस फ्रैक्शन इज 1/9। टेबल अगर तुमने पढ़ा है तो टेबल में 1/9 की क्या वैल्यू थी, 1/9 की वैल्यू थी 11.11। सो 10% लेस है डेनिम जीन्स ओरिजिनल वैल्यू से, पर ओरिजिनल वैल्यू डेनिम जीन्स से 11.11% बड़ी है एंड नॉट 10%। सो यू नीड टू रिमेम्बर दिस ऑल्सो। यहाँ पे एक स्टेटमेंट को याद रखो, समझ लो, याद मत रखो, दिल पे मत ले लो, कि अगर कोई भी वेरिएबल 1/x लेस है किसी ओरिजिनल या कंपेरेबल वैल्यू से, तो जो ओरिजिनल या कंपेरेबल वैल्यू है वो जो ओरिजिनल और कंपेरेबल वैल्यू है वो कितनी ज्यादा होगी उस वेरिएबल से, 1/(x-1)। ऑल राइट, सो लेट्स मूव ऑन। लास्ट थिंग इज मिसलेनियस कॉन्सेप्ट्स। सो अब इन मिसलेनियस कॉन्सेप्ट्स में हमें बस कुछ एक कॉन्सेप्ट है वो हमें समझने की जरूरत है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। इट सेज इफ ए इज एक्स परसेंट ऑफ सी एंड बी इज वाई परसेंट ऑफ सी, देन व्हाट परसेंट ऑफ बी इज ए। Looks like a complicated question, isn't it? It is very easy. I'll tell you how. See, A is x percent of C, right? A is x percent of C. That means x upon 100 into C. So what will be the value of C? 100 A upon x. B is y percent of C. So what will be C? 100 B by 100 B by y. यहाँ पे हमें एक इक्वेशन मिला, यहाँ पे हमें एक इक्वेशन मिला. We'll equate these equations and we'll be getting एक्स बाई वाई इंटू 100% ऑफ बी। अब यहाँ पे 100% का क्या मतलब होता है, 100% का मतलब होता है 1, सो वी कैन टेक इट एज ए इज इक्वल्स टू एक्स अपॉन वाई बाई बी। तो अगर कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है, इफ ए इज एक्स परसेंट ऑफ सी एंड बी इज वाई परसेंट ऑफ सी, देन व्हाट परसेंट ऑफ बी इज ए, द वैल्यू विल बी, द आंसर विल बी ए इज एक्स बाई वाई ऑफ बी। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर कह दूँ कि लेट्स से ए इज 20% ऑफ सी, A is 20% of C. For that matter, कुछ भी हो सकता है, A कुछ भी हो सकता है, C कुछ भी हो सकता है. Take A, C and B as individual commodities. All right. So A is 20% of B, 20% of C, and B is 40% of C. Okay. So what will be the value? What will be the percent of B? Then what percent of B is A? We are comparing A with respect to B. Okay. X की value क्या? 20. बी की वैल्यू क्या है, 40। ए विल बी 20/40/B। ऑल राइट, दिस विल बी कैंसल आउट, इट गोज लाइक ए इज इक्वल्स टू 1/2/B। सो दिस 1/2/B इन दिस 1/2 इज 50%। वी नो दिस टेबल, वी हैव लर्न द टेबल, सो व्हाट एक्चुअली इज 1/2, इट इज 50%। सो व्हाट विल बी ए विद रिस्पेक्ट ए, व्हाट परसेंट ऑफ बी इज ए, 50%। ऑल राइट,
this is the desired answer. This was, this is what question is trying to, you know, trying to, is wanting from you. You need to calculate this 50% from this question. All right. So here I have a small schedule for you all to master percentage in a week. बहुत आसान टॉपिक है. मैंने तुम्हें फ्रैक्शन बता दिया ना, मैंने तुम्हें फ्रैक्शंस बता दिए, ठीक है. मैंने तुम्हें परसेंटेज बता दिया, मैंने तुम्हें टेबल दिया है, तुम्हें मैंने कॉन्सेप्ट्स बताए हैं, मैंने तुम्हें एक सेट पैटर्न बता दिया है, ठीक है. जो एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था उसका मैंने वो कॉन्सेप्ट भी तुम्हें बता दिया है. नाउ व्हाट यू एक्चुअली नीड टू डू इज आई विल बी टेकिंग मॉड्यूल 8 विद द स्टूडेंट्स एंड उसमें मैं कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाऊंगा और क्वेश्चंस से कॉन्सेप्ट को क्लियर करवाऊंगा. वील बी डूइंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस टू. टिल दैट टाइम व्हाट यू नीड टू डू इज यू नीड टू सॉल्व 10 क्वेश्चंस डेली फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे. आई विल बी गिविंग यू द मॉड्यूल्स ईच डे. यू नीड टू कंप्लीट दैट टॉपिक ईच डे. आई विल बी टेकिंग द क्लास फॉर 40 मिनट्स एंड विल बी डिस्कसिंग दोज 10 क्वेश्चंस डेली. एंड यू नीड टू रिवाइज दिस, यू नीड टू रिवाइज दिस कॉन्सेप्ट्स ऑलराइट, दिस कॉन्सेप्ट एवरी डे. ये जितने भी कॉन्सेप्ट मैंने बताए हैं ये सारे कॉन्सेप्ट को रिवाइज करो. यू विल बी क्लियर विद परसेंटेज इन अ वीक. आई गारंटी यू, यू विल कॉन्कर परसेंटेज एंड लाइक वाइज विल मास्टर ऑल द टॉपिक्स विच आर बींग आस्क्ड इन क्लैट, हिलेट, एमएचसीटी. ऑलराइट, सो इन मॉड्यूल 8 आई विल बी डिस्कसिंग अबाउट एडवांस प्रॉब्लम्स, आई विल बी डिस्कसिंग अबाउट पीवाईक्यू, आई विल बी टेकिंग योर डाउट्स, आई विल बी टेकिंग questions from the mocks of the success board. I'll be addressing the concept once again if you are not clear, but I'll highly recommend you all to watch this session twice, make notes, understand the concepts, pause the video and solve the question by yourself, analyze where did you go wrong, and you will master percentage. All right, so okay, so what if you are done with the assignments which I gave? You have practiced them. What to do now? Revise those questions again. See what questions you went. See where you did you go wrong. Alright. ऐसा नहीं है कि जो मैं questions देने वाला हूँ ना module में, all the questions are not going to be easy. Okay. Some are going to be tricky. Some are going to be difficult. कुछ ऐसे हो सकते हैं, एक दो question मैं ऐसे डाल सकता हूँ difficulty के लिए जो तुमसे हो ही ना, या जो मैंने बताया ही नहीं है session में, जिसका logic बहुत अलग है. पर वो सिंपल लॉजिक से निकाला जा सकता है, बट क्योंकि यू ऑल आर नॉट गेटिंग इट. ओके, तो मैं कुछ और ऐसे क्वेश्चंस डालूंगा. इन दोज रिवीजन सेशंस व्हाट यू नीड टू डू इज यू नीड टू रिवाइज दोज क्वेश्चंस सेलेक्टिवली ट्वाइस और थ्राइस. ठीक है, वॉच दिस सेशन इन सीक्वेंस, डो नॉट स्किप, डो नॉट वॉच इट इन 2x. ठीक है, तुम वेब सीरीज 10-10 घंटे की पूरा देख सकते हो बैठ के, तो ये थोड़े देर का जो सेशन है इसको जरूर देखना. ठीक है, पूरा देखना नॉर्मल स्पीड में. मेक नोट्स, डू नॉट यूज कैलकुलेटर्स, डू एज आई से, यू विल मास्टर मैथ्स. एटलीस्ट यू विल मास्टर मैथ्स एंड रीजनिंग सेक्शन, दिस इज माय गारंटी. आई विल बी मेंटरिंग फॉर मैथ्स एंड रीजनिंग सेक्शन इन सक्सेस बोर्ड एंड देयर आर मेनी मोर मेंटर्स लाइक शुभ, ही विल बी डीलिंग विद जीके सेक्शन. देयर इज प्रखर फ्रॉम नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी ओडिशा, ही विल बी डीलिंग विद लीगल सेक्शन. गोविंद भैया फ्रॉम नालसा, ही विल बी डीलिंग विद यू नो आरसी एनसीआर सेक्शन. Shubh from Mumbai National University will be dealing with, you know, GK section. I'll be mentoring you all for maths and AR specifically. So please do not panic. You will ace it. You will get into the best law college. Have faith in us, on us. Go through the explainer series acche se and you will get it. All right. So thank you. I'll take a leave now. If you have any doubts, any questions regarding this math soaps or regarding the programs being held by Success Board, or you know, let's say for that matter, any questions on percentage which you found interesting or which you found difficult, you could not solve, you can mail me on this mail ramendrasingh21422002@gmail.com, or you can WhatsApp me on this number. I'll be extremely happy to help you all. Reach out to us, have faith in us. All the best for your exams, all the best for your upcoming MHCET exams. I hope you all will do great.